हेलो गाइस व्हाट्स अप वेलकम टू माय अनदर वीडियो। नए वीडियो में आप लोगों को स्वागत है। और देखो गाइस, आज की वीडियो में मेरे पास है बहुत सारी कलरफुल गन्स एंड इक्विपमेंट्स गाइस। सो गाइस चलो वीडियो को शुरू करते हैं। और पहले मेरे पास है एक वेरी ब्यूटीफुल शॉर्ट गन। देखो गाइस, वाओ शॉर्ट गन। और इसमें देखो गाइस, हमें चाहिए बैटरी और मेरे पास है सम बैटरीज। सो गाइस, बैटरी को ऐसे इधर देके हम ये गन चला सकते हैं। देखो गाइस, वाओ ब्यूटीफुल। एंड देन मेरे पास है एक डेजर्ट ईगल पिस्तौल। देखो गाइस, बहुत ही ब्यूटीफुल डेजर्ट ईगल पिस्तौल है ये। वाह, और इसका एक मैगजीन है और इस मैगजीन में गाइस हम बुलेट डालेंगे। तो गाइस मेरे पास देखो बहुत सारे कलरफुल बुलेट्स है। मैं रबर बुलेट्स इसमें दे देता हूँ और फिर मैं आप लोगों को शूट कर दिखाऊंगा। So guys, मैंने 4 बुलेट दिया इसमें। अब इसको कर लो लॉक और इधर देखो करना है लोड हमें। देखो गाइस, हम लोग कर दिया लोड, अब करेंगे शूट। वाह वाह, यो awesome desert eagle pistol। एंड देन देखो गाइस, मेरे पास है एक ग्रेनेड। देखो गाइस, ये ग्रेनेड का 2 पार्ट है। मैं इसको अटैच करने जा रहा हूँ। वाओ, ये हो गया अटैच्ड। ब्यूटीफुल मेटालिक ग्रेनेड। एंड इधर है एक मेटल नाइफ। देखो गाइस, कितना ब्यूटीफुल है ये नाइफ। और इस नाइफ का ये है कवर। चलो गाइस, इस नाइफ को कवर से अटैच करते हैं। देखो कितना ब्यूटीफुल लग रहा है। वाह, एंशिएंट नाइफ। एंड देन मेरे पास है एक स्मॉल पिस्तौल। देखो गाइस, चाइनीज पिस्तौल है ये। और देन मेरे पास है 2 स्मॉल साइजेस लॉन्चर। देखो गाइस, कितना ब्यूटीफुल लॉन्चर्स है। वाओ। एंड फाइनली मेरे पास है एक ब्यूटीफुल गन। वाओ, अ बिग बैरल गन, अ बिग बैरल म्यूजिकल गन। इसका इन ए स्कोप भी है। देखो गाइस, सो गाइस दैट्स ऑल। अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना गाइस। बाय बाय।